फ्रेंड्स, वेलकम टू माय फर्स्ट ब्लॉग। सो जैसा कि थंबनेल और टाइटल देख के आपको पता चल गया होगा कि मेरा फर्स्ट ब्लॉग है। तो मेरा नाम आशीष यादव और मैं प्रयागराज जिले के एक छोटे से गांव का रहने वाला हूँ। एजुकेशन की बात करें तो इस बार मैं 10th क्लास में पढ़ता हूँ। तो आपको तो पता होगा ही कि हर क्रिएटर को आगे बढ़ने के लिए किसी न किसी की प्यार और सपोर्ट की जरूरत होती है। तो मैं आपसे उम्मीद करता हूँ कि आप भी मेरा सपोर्ट जरूर से करोगे। वैसे तो मैं यूट्यूब पर 1.5 साल से मेहनत कर रहा हूँ, लेकिन अभी तक सक्सेस नहीं मिली है। लेकिन उम्मीद करता हूँ कि आज के मेरे इस वीडियो के थ्रू मुझे आप लोग का प्यार